Hello everyone, myself Kushali Kateria. In this video we discuss noise removal filter. That means in this video we discuss the different kind of the mean filters. Okay, first one is the arithmetic mean filters. What is the work of the filters? That means के अगर आपकी image है उसमें अगर कोई noise है, okay, कुछ कोई भी type का noise है, salt and pepper noise है या तो फिर ब्लरिंग है या तो फिर कोई भी टाइप का नॉइज है, उसको स्मूथ करने के लिए, ब्लरिंग है वो रिमूव करने के लिए, ओके, फिल्टरिंग यूज करने वाले, ओके. सो फर्स्ट वन इज द एरिथमेटिक मीन फिल्टर. सो व्हाट इज द एरिथमेटिक मीन फिल्टर? वी कैन यूज अ स्पेशल फिल्टर टू डिफरेंट काइंड ऑफ द रिमूव डिफरेंट काइंड ऑफ द नॉइज, ओके. अगर हमारे पास सॉल्ट सॉल्ट एंड पेपर, दैट मीन्स ब्लैक कलर का पेपर है और उसके ऊपर अगर आप सॉल्ट के कुछ सॉल्ट का कुछ पोर्शन अगर आप उसके ऊपर ड्रॉप करते हो तो वो जो और आप अगर उसके इमेज क्लिक करते हो तो कुछ कुछ जगह आपको सॉल्ट दिखेगा, कुछ कुछ जगह आपको पेपर दिखेगा, ब्लैक कलर का पेपर. दैट मींस ब्लैक एंड व्हाइट कलर का आपको डॉट्स डॉट्स दिखेगा, उसको हम बोल सकते हैं सॉल्ट एंड पेपर. सो सॉल्ट एंड पेपर नॉइज कोई अलग मेन फिल्टर से यूज किया जाता है. उसमें अगर आपके ब्लर है तो कोई अलग फिल्टर से यूज किया जाता है, ओके. तो अलग अलग टाइप के नॉइस के लिए अलग अलग टाइप के फिल्टर यूज किए जाते हैं. सो फर्स्ट वन इज द एरिथमेटिक फिल्टर. दिस वन इज द फिल्टर. फिल्टर दैट मींस कि आपको उसको स्मूथ करना है, आपको इस पर्टिकुलर पिक्सेल को, वो सेट को स्मूथ करने के लिए ये फिल्टर यूज किया जाता है, ओके. सो दिस वन इज द फॉर्मूला फॉर दैट. व्हाट इज द फॉर्मूला? फॉर्मूला इज एफ डैश ऑफ एक्स कोमा वाई इज इक्वल टू वन अपॉन एम एन summation of g of s comma t, okay. First of all, here I want to discuss what is the g of t, g of s comma t, and what is f of x comma y. This one is the noise free image and this one is the noisy image, okay. In previous video we discuss noisy image and noise free image like that. If you have, okay, this one, if our image, original image is a f of x comma y, okay, this one is our original image, f of x comma y, this one is the original. But if we add some noise into our original image, that means noise of x comma y, okay. So what is our resulting image? Resulting image is a noisy image, okay. So this one is the g of x comma y. So here our original is x comma y, noise is n of x comma y, where noise image, that means resulting noise image is a g of x comma y. So here we have a present g of s comma t. So this one is our noisy image, okay. This one is a noisy image and this one is a noise free image, okay, almost noise free. This one is a smoothing, you also, we can also say like the smooth image or sharp image, this kind of the image, okay. So if we have used arithmetic mean filter, then we use this kind of equation for that. If our image is only contain, our image pixel is only contain x axis, that means हमारे जो image है वो खाली खाली row में है, that means ये क्या है, कोई x comma y नाम के filter है, that means x row है और y column है, okay. If our image is contain only row, okay, हमारी image है वो कोई एक row ही contain कर रही है, that means only x axis, then f, what is the formula for that? Formula is for that f dash of x is equal to 1 upon m into summation of g of s, okay. अगर x axis है तो सिर्फ और सिर्फ एक ही variable आएगा, x वाला. अगर y एक्सिस है तो क्या आएगा उसका फॉर्मूला? उसका फॉर्मूला आएगा v डैश, अल्ला सॉरी, f डैश ऑफ y इज इक्वल टू 1 अपॉन n, ओके, दिस वन इज द n, एंड समेशन ऑफ g ऑफ t, ओके. सो दिस वन इज द फॉर्मूला फॉर द एरिथमेटिक. लेट्स कंसीडर वन एग्जांपल फॉर दैट, सॉरी, ओके, लेट्स डिस्कस वन एग्जांपल. If in filtering to remove noise, okay, filtering are used to remove the noise. We can use a special filter for the different kind of the remove different kind of the noise. This one is the arithmetic mean filter. This one is the x comma y. For if we only, if our image is only contain x axis, then this one is the formula for that. If our image is contain at y axis, then our formula is like that. Okay, so here we solve one example for that. First of all,
before we move on to example, I want to discuss the three terms for that. First, what is the pre-requirement, pre-requisition for the sol mean filter? Mean filter को use करने के लिए उसके pre-requisition क्या है, वो हमें check करनी होगी. First step है कि आपको एक window size लेनी होगी. Suppose कि अगर आपकी window size है, suppose आपकी जो filter है, suppose कि आपकी image है, वो कोई रो में कंटेन कर रही है या तो फिर कॉलम में कंटेन कर रही है, वहाँ पर ही बिलोंग कर रही है, तो वो उसकी साइज क्या होनी चाहिए, रो में आनी चाहिए. दैट मीन्स हमारी विंडो की साइज 2 की होगी, 3 की होगी, या तो फिर 4 की होगी, या तो फिर 5, 6, 7 अप टू आप कोई भी साइज ले सकते हो. यहाँ पर 11 डिजिट है तो आप 11 डिजिट की भी विंडो साइज ले सकते हो. बट जितनी कम होगी हमारी विंडो की साइज, उतनी ही आपका जो नॉइस है उसमें रिमूव अच्छे से होगा. ओके, तो यूजुअली हम 2 विंडो साइज या तो फिर 3 विंडो साइज लेते हैं. यूजुअली नॉर्मली पीपल है वो 3 विंडो साइज ज़्यादा प्रेफर करते हैं 2 विंडो साइज से. सो हमारा जो एग्जांपल है, जितने भी एग्जांपल हम अलग अलग फिल्टर के हम देखने वाले हैं, उसमें हम 3 विंडो साइज यूज करने वाले हैं. ओके, नॉइस रिमूव करने के लिए हमें विंडो साइज सिलेक्ट करनी होगी. सेकेंड स्टेप है, आपको एक दिखाना होगा कि भाई 3 वे से हम हमारा जो मेन फिल्टर है उसको हम सॉल्व कर सकते हैं. फर्स्ट वन इज द जीरो पैडिंग. ओके, जीरो पैडिंग दैट मीन्स जो आपकी नॉर्मल है, नॉर्मल आपका जो इमेज है उसके आगे आपको जीरो लगा देना है. दैट मीन्स अगर हमारी विंडो साइज हम 3 ले रहे हैं, ओके, तो हमें क्या करना है, कोई 3 डिजिट है तो उसको हमें ऐड करना है. बट यहाँ पर जीरो पैडिंग दैट मीन्स आगे और पीछे जीरो ऐड कर देना है. तो यहाँ पर अगर ये वाली जो हमारी इमेज है, ये वाले जो हमारे इमेज पिक्सेल है उसको अगर हम 0 पैड करेंगे तो वो क्या आएगा, 039. सेकेंड वन इज द 394. ओके, थर्ड वन इज द 9452. दैट मीन्स कि आपको 3-3 के ग्रुप में लेना है और हर एक ग्रुप में फर्स्ट एलिमेंट क्या होना चाहिए, उसका नेक्स्ट एलिमेंट. दैट मीन्स यहाँ पर 00 ऐड करते हैं तो यहाँ पर 039. ओके, नेक्स्ट वन इज द 394. ओके, नेक्स्ट वन इज द 9452. नेक्स्ट वन इज द 452-3. ओके, नेक्स्ट वन इज द 52-3-8. ओके, अप टू 229-290. ओके, 290 दिस वन इज द लास्ट पैडिंग. ओके, सो दिस वन इज द जीरो पैडिंग. वी कैन से पैडिंग विथ जीरो इफ अवर इमेज इज कंटेन. अब हमें क्या करना है, अब हमें करना है इमेज को रेप्लिका करना है. दैट मीन्स रेप्लिका होल इमेज को नहीं करना है, सिर्फ उसके जो लास्ट डिजिट है, बाउंड्री डिजिट को एज यूजुअल लिख देना है. दैट मीन्स 3 को एक और बार 3 लिख देना है और 9 को एक और बार 9 लिख देना है. अब हमारा 3 विंडो साइज कैसे जनरेट होगा, तो यहाँ पर 339, 394, 9452, 452-3, up to 622, 229, 299. ओके, सो दिस वन इज द लास्ट ट्रिमिंग. ट्रिमिंग दैट मीन्स हमारी जो बाउंड्री वाली जो है, बाउंड्री के जो पिक्सेल है उसको हमें क्या करना है, इग्नोर करना है. दैट मीन्स उसके प्रीवियस पिक्सेल को हमें क्या कर देना है, इग्नोर कर देना है. पैडिंग में क्या किया था, जीरो ऐड किया था. रेप्लिकेशन में क्या किया, भाई उसका डुप्लीकेट यहाँ पर रख दिया. ट्रिमिंग में क्या किया, ट्रिमिंग में एज यूजुअल जो हमारी नॉर्मल है उसको 3 विंडो साइज में डिवाइड कर दिया. सो दिस वन इज द प्री रिक्विजिशन. कि आपको स्टेप टू में क्या करना है, फर्स्ट आपको विंडो साइज सिलेक्ट करनी है. विंडो साइज ऑलवेज हम क्या सिलेक्ट करेंगे, 3. अगर आपको एग्जाम में दिया नहीं गया है तो आपको क्या करना है, बाय डिफॉल्ट 3 ले लेना है. ओके, आफ्टर दैट आपको 3 इक्वेशन बनाना है. फर्स्ट वन इज द जीरो पैडिंग. एक आपको फर्स्ट एंड लास्ट को आपको जीरो ऐड करके 3 विंडो साइज बनाना है. रेप्लिकेशन में फर्स्ट और लास्ट का रेप्लिका करना है और उसको 3 विंडो साइज बनाना है. और लास्ट वन इज द ट्रिमिंग. ट्रिमिंग में क्या करना है, बाउंड्री वैल्यू को आपको इग्नोर करना है. एज यूजुअल जो हमारी नॉर्मल इमेज है उसको आपको क्या करना है, उसको 3 विंडो साइज में डिवाइड कर देना है. ओके, नाउ वी सॉल्व एरिथमेटिक मेन फिल्टर. ओके, विथ फर्स्ट वन इज द जीरो पैडिंग. सो दिस वन इज अवर इक्वेशन और दिस वन इज अवर क्वेश्चन फॉर द सॉल्व एरिथमेटिक मेन फिल्टर. ओके, तो जीरो पैडिंग के साथ अगर हमें ये वाले इक्वेशन को सॉल्व करना है, 394-52-3-8-6-2-2-9. ओके, तो अब हम क्या करना है, जीरो पैडिंग दैट मीन्स यहाँ पर जीरो ऐड किया, तो यहाँ पर जीरो ऐड करते वक्त यहाँ 0, 3 एंड 9. ओके, सो 0, 3, 9. अब
हमारा एरिथमेटिक मीन फिल्टर का इक्वेशन क्या है? एरिथमेटिक मीन फिल्टर का कोई एक एक्सिस के लिए, यहाँ पर एक्स एक्सिस के लिए है, तो उसका इक्वेशन क्या है? 1/m into summation of g of s that means pixel value and 1/m that means number of pixel value at window size. ओके, तो यहाँ पर कितनी विंडो साइज है? 3. तो यहाँ पर इन डेरिवेशन में क्या आएगा? 3. ओके, और कौन कौन को किसको समेशन करना है? उसके पिक्सल को, दैट मीन्स 0 + 3 + 9 इज इक्वल टू 4. ओके, सो दिस वन इज द जीरो पैडिंग. इसका जो मेन फिल्टर है दैट मीन्स एडेप्टिव फिल्टर है, ओके सॉरी एरिथमेटिक मेन फिल्टर है, वो 3 विंडो के लिए क्या जनरेट होकर आया है? 4. ओके, आफ्टर दैट नेक्स्ट वन इज द 3 9 4. ओके, सो 3 + 9 + 4 / 3, सो 16 / 3, सो दिस वन इज द ऑलमोस्ट 5.33, सो हियर वी राउंड ऑफ एज अ 5. नेक्स्ट वन इज द 9 + 4 + 52 / 3, दिस वन इज द 21.66, दिस वन इज द ऑलमोस्ट 22. 4 + 52 + 3 / 3, दिस वन इज द ऑलमोस्ट 19 + 66, सो ऑलमोस्ट 20. ऐसे करके हमने क्या किया? पैडिंग के सारी विंडो साइज थी, ओके, उसके लिए हमने पैडिंग की वैल्यू आइडेंटिफाई, सॉरी हमारी जो मीन वैल्यू थी वो हमने क्या कर दी? आइडेंटिफाई कर दी. अब ये जो सारी मीन वैल्यू है उसको मैंने क्या कर दिया? एक लाइन में लिख दिया. तो ये मेरा क्या बन गया? जीरो पैडिंग के साथ एरिथमेटिक मीन फिल्टरिंग. ओके, एरिथमेटिक मीन फिल्टरिंग फॉर द जीरो पैडिंग. जीरो पैडिंग के लिए ये मेरा मीन फिल्टर बन गया. ओके, नेक्स्ट वन इज द रेप्लिकेशन. व्हाट इज द रेप्लिकेशन? रेप्लिकेशन दैट मीन्स फर्स्ट और लास्ट जो एलिमेंट है उसको हमें क्या करना है? रेप्लिका करना है. दैट मीन्स 3 3 9. सो व्हाट इज द मीन फिल्टर फॉर 3 3 9? 3 + 3 + 9 / 3, सो दिस वन इज द 5. एंड 2 + 9 + 9 इज इक्वल टू 6.66, दिस वन इज ऑलमोस्ट 7. बट उसके बीच में ये वाले है वो तो क्या है? कॉमन ही है सारे के सारे. क्यों? क्योंकि जीरो पेडिंग में यहाँ पर जीरो था और बाकी सब सेम था, यहाँ पर जीरो था, बट हमारे रेप्लिका में क्या था? यहाँ पर 9 और यहाँ पर 3. तो फर्स्ट और लास्ट पैडिंग चेंज होगा, फर्स्ट और लास्ट एलिमेंट चेंज होगा, बाकी सारे के सारे क्या आएंगे? सेम आएगा. दैट मीन्स फर्स्ट और लास्ट चेंज हुआ, बाकी सारे के सारे सेम आएंगे. ओके, एंड नाउ दिस वन इज द ट्रीमिंग. व्हाट इज द ट्रीमिंग? ट्रीमिंग दैट मीन्स डज नॉट चेंज बाउंड्री पिक्सल एट ऑल, अदर पिक्सल आर चेंज. ओके, बाउंड्री पिक्सल है वो एज यूजल रहेंगे जो हमारी नॉर्मल इमेज में है. नॉर्मल इमेज में बाउंड्री पिक्सल क्या थे? 3 and 9. और बाकी के क्या हो गए? बाकी के जो एज यूजल है वो, दैट मीन्स 3 और 9 कॉमन है, बाकी के जो बीच के है वो एलिमेंट क्या आ जाएंगे? एज यूजल. ओके, सो दिस वन इज द एरिथमेटिक मीन फिल्टर. ओके, सो दिस वन इज द एग्जाम्पल ऑफ एरिथमेटिक मीन फिल्टर. अदर फिल्टर्स आर, there are the different kind of mean filters, all which are the exhibited slightly different behavior. This one is the geometric mean, harmonic mean and contraharmonic mean. So in next video we discuss these other mean filters for the remove noise. Okay, thank you.